إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين محترم حضرات بزرگوں دوستوں عزیزوں پردہ نشین خواتین ماں اور بہنوں چھوٹے بچوں تمام تعریفیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے مالک ہے اور پھر درود و سلام ہو ہمارے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آل بیت پر صحابہ پر تابعین پر تبع تابعین پر اور قیامت تک کی سچے عقیدے پر عمل کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ بزرگوں دوستو عزیزو گزشتہ سے وابستہ جمعے میں ہم نے میزان کے تعلق سے کچھ باتیں سنی۔ میزان ایک ترازو ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے، بہت بڑا ہے، جس میں ساتوں آسمان و زمین بھی اگر ایک پلڑے میں تولے جائیں تو تولے جا سکتے ہیں، اور وہ میزان جب رکھا جائے گا اس کی ہیبت، اس کی دہشت، اس کا خوف ہر انسان پر طاری ہوگا۔ انسان ہی انسان نہیں، فرشتے بھی اس خوف سے کانپیں گے، اس لیے کہ وہ فیصلہ کن مرحلہ ہوگا کہ اس میں لوگوں کے اچھے اور برے کام تولے جائیں گے۔ ہر شخص کی نگاہ اسی پر ہوگی ٹک ٹکی باندھے ہوئے کہ میرا پلڑا جھکتا ہے کہ اٹھتا ہے، میرے وزن زیادہ نیکیوں کا ہوتا ہے کہ برائیوں کا ہوتا ہے۔ اس لیے وہاں ہم پائیں گے جیسے انس ابن ارس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے نبی میں آپ کو کہاں ڈھونڈوں؟ تو میرے نبی نے کہا کہ دیکھو میں میزان پر ہوں گا، پلسرات پر ہوں گا، کبھی حوض کوثر پر ہوں گا۔ تو میزان وہ چیز ہے جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے ہیں کہ ہماری امت کی، ہماری اور آپ کی شفاعت کریں گے۔ یہ کچھ معلومات تھی جو گزشتہ جمعے میں ہمارے ساتھ تھی، اور ساتھ ساتھ یہ بات بھی ہمارے ساتھ تھی کہ اس ترازو میں اللہ تعالیٰ کیا تولیں گے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اس ترازو میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے کاموں کو بھی تولیں گے، کام جس میں لکھے جائیں گے اس کو بھی تولیں گے، اور کام کرنے والوں کو بھی تولیں گے، اعمال، بندے، صحائف، سارا کے سارے اس ترازو میں تولے جائیں گے۔ اور وہ ترازو بھی اتنا دقیق ہے، اتنا پرفیکٹ تولتا ہے کہ وہاں صرف ایک ہی سکہ چلتا ہے، وہ ایمان کا سکہ چلتا ہے۔ جیسے حدیث میں ہم نے سنا ایک کافر آئے گا، موٹا تازہ لحیم شہیم کافر، لیکن اسے جب تولا جائے گا تو مچھر کے پر کے برابر بھی اس کا وزن نہیں ہوگا۔ کیوں نہیں ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایک ہی اصول چلتا ہے، الا من اتى الله بقلب سلیم، ایمان بھرا دل لے کر جو آتا ہے وہی وہاں کامیاب ہوتا ہے۔ یہ کچھ باتیں تھیں جو گزشتہ جمعوں میں ہمارے ساتھ تھیں۔ میں نے جیسے وعدہ کیا تھا کہ کچھ اعمال ہیں جو ترازو میں وزن کو بڑھاتے ہیں، کچھ اعمال ہیں جو ترازو میں وزن کو گھٹاتے ہیں۔ ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے کہ کوئی ایسا عمل دنیا سے لے کے جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ترازو میں اس کا وزن بڑھا دیں۔ دوستو عزیزو، خوش نصیب انسان وہ ہے جو دنیا میں جیتا ہے، اس کے مرنے سے پہلے اس کے موت، اس کے گناہوں کی موت ہو جاتی۔ بد نصیب انسان وہ ہے جو دنیا سے جاتا ہے لیکن اس کے گناہ نہیں مرتے، اس کے گناہ زندہ ہوتے ہیں۔ یہ سب سے بد نصیب انسان ہے۔
लेकिन खुशनसीब इंसान वो है जिसकी मौत से पहले उसके गुनाहों की मौत आ जाती ताकि वो कल हशर में मीजान में तोले न जाएं। दोस्तों अजीजों, पर्दा नशीन खवातीन माँ और बहनों, कुछ अमाल हैं जो दुनिया में हम करते हैं और ये अमाल मीजान में तराजू में तोले जाते हैं, और जो भी नेक अमल आदमी करता है या तो वो उसके तराजू में वजन का बाइस बनता है या तो उसके गुनाहों का कफारा बनता है। अल्लाह तबारक तआला का वादा है इन्नल्लाहा ला युदीउ अजरल मुहसिनीन, अल्लाह तबारक तआला आपकी हल्की सी हल्की को भी जाया नहीं करते नेकी जो आपने की। हर नेकी का हिसाब होता है, जैसे सूरतुल अंबिया की आयत हमने पढ़ी उसमें अल्लाह तआला ने कहा कि जर्रे के बराबर भी अगर आपने हमने नेकी की है तो उस नेकी का हिसाब वहां है। दोस्तों अजीजों, पर्दा नशीन खवातीन माँ और बहनों, चूंकि जुमे का वक्त बड़ा मुख्तसर सा होता है और ये जुमा खासकर ऐसा है जिसमें हमारे बच्चों की छुट्टियां भी हैं और हमारे साथ छोटे छोटे बच्चे भी हैं, हम ये बताना चाहेंगे कि जहां बड़े लोग जुमे के खुतबों पर तवज्जो देते हैं वहां छोटे बच्चे भी हमारे साथ चलें ताकि वो जान पाएं कि वो क्या काम है जो कल हशर में हमारे साथ मीजान में तराजू में वजन का बाइस बनते हैं। तो सबसे पहली चीज का जिक्र साहिब किताब ने किया, किताब लिखने वाले ने लिखा तो कहा अल इखलास फिल कौल वल अमल। सबसे पहली बुनियाद कहा कि आदमी मुखलिस हो, इखलास हो। इखलास के माने हैं जो भी आप काम करें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए करें, अल्लाह को खुश करने के लिए करें। आपकी नमाजें, मेरी नमाजें, आपका सदका, जकात, रोजा, हज, इताअत, सारी की सारी अल्लाह तबारक तआला की खुशनुदी के लिए करें। अगर इखलास नहीं है, लोगों के दिखावे के लिए है, लोगों को खुश करने के लिए है, तो अल्लाह तबारक तआला का ऐलान है फला नुकीमु लहू यौमल क़ियामती वज़ना, ऐसे चीज का कोई वजन अल्लाह तबारक तआला के पास नहीं। इसकी एक मिसाल हम आपको बताएंगे। गुज़श्ता हदीस में, गुज़श्ता जुमा में हमने एक हदीस सुनी कि जिसके सामने अल्लाह तबारक तआला 99 गुनाहों की रजिस्टर फैला देंगे और वो परेशान हो जाएगा कि अब तो मेरी हलाकत आई, बर्बादी आई, अब तो मेरी गिरफ्तारी आई। अल्लाह ताला कहेंगे कि बंदे तेरी एक नेकी मेरे पास है। कहा कि वो क्या? कहा बिताकतु ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह उसने जिंदगी में कहा होगा, उसने जिंदगी में कहा होगा। और वो ला इलाहा इल्लल्लाह जब तराजू में डाला जाएगा तो सारे 99 रजिस्टर हल वो उससे ये भारी हो जाएगा। इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ने लिखा कि ये ला इलाहा इल्लल्लाह बहुत सारे वो लोग भी कहे होंगे जो जहन्नम में होंगे, लेकिन इसके कहने और उन लोगों के कहने में क्या फर्क है? ला इलाहा इल्लल्लाह ने इसको नजात दे दिया, उन लोगों को क्यों नजात नहीं दी? तो कहा कि यहां इसने ला इलाहा इल्लल्लाह इखलास से कहा। इखलास से अगर आप एक बात भी अगर कह देते हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह भी कह देते हैं तो वो आपको नजात दे देती है। इसीलिए सलफ ने कहा रुब्ब अमलिन सगीरिन तुकब्बिर हुन्निया व रुब्ब अमलिन कबीरिन तुसगीर हुन्निया। कितने ऐसे छोटे काम होते हैं नियत उनको बड़ा बना देती, कितने ऐसे बड़े काम होते हैं लेकिन नियत उनको छोटा बना देती। अल्लाह तबारक तआला के पास नियत का बड़ा दखल है। इसीलिए लोगों ने कहा, सुफियान तौरी रहमहुल्लाह ने कहा आलज तो 20 सना, मुझे 20 साल लगे नियत को अच्छा बनाने में, जब जब मैं ट्राई करता मेरी नियत खराब हो जाती थी। सुफियान तौरी बड़े बड़े वो लोग हैं जो सितारे माने जाते हैं, इल्म के सितारे माने जाते हैं, ज़ुहद तक्वा के इमाम माने जाते हैं। उन्होंने कहा आलच तो 20 सना, मेरे अपने नफ्स को कंट्रोल करने में 20 साल लग गए। आपकी और हमारी क्या बसात है, आपकी और हमारी क्या बसात है? जब जब हम कंट्रोल करना चाहते हैं, कभी दौलत का नशा, कभी मेरे इल्म का नशा, कभी आपकी खूबसूरती का नशा, आदमी को अल्लाह ताला से फेर देता है।
कभी आदमी सोचता है चलो मेरे पास पैसे जैसे भी चाहे मैं कर लूंगा, एक सोचता चलो मेरे पास इल्म है जैसे चाहे लोगों को धोखा दे दूंगा। आदमी तरह तरह के नफ्स उसे उभारता है, इसीलिए कहा कि आदमी नफ्स को कंट्रोल करे। कहा कि आपके और मेरे नामे अमाल में वजन बढ़ाने का सबसे बड़ा जरिया कहा इखलास। हम इखलास को मद्देनजर रखें, जिंदगी का जो भी काम हो उसे इखलास को मद्देनजर रखें। और दूसरी चीज जिसे कहा हुस्नुल खुल्क, अच्छे अखलाक। अच्छे अखलाक बहुत बड़ी चीज है दोस्तों अजीजों, छोटे बच्चों आपको ताज्जुब करना चाहिए। मेरे और आपके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान मजीद ने कहा वइन्नक लअला खुल्क़िन अज़ीम। ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बुलंद अखलाक पर फायज हैं, किसी से अपनी जात के लिए इंतकाम नहीं लिया, किसी को कोई तकलीफ नहीं दी, किसी को कोई गाली नहीं दी, और किसी को अल्लाह के अलावा किसी पर अपने लिए कभी गुस्सा नहीं हुए, किसी को महरूम नहीं किया। वह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से शहादत देती थी कि आप अपने घर में ऐसे थे जैसे कुरान है, कुरान के जैसे अखलाक हैं। कभी कपड़ा सी लिया, कभी जूता सी लिया, कभी घर में झाड़ू दे दिया, और ऐसे ऐसे अनमोल बातें सिखाई। इस पे अमल करके आप साहब अखलाक बन सकते हैं दोस्तों अजीजों। ये अखलाक है जो आदमी के तराजू में वजन का बाइस बनते हैं। अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मा मिन शैइन अथकल फिल मीज़ान मिन हुस्निल खुल्क। मीज़ान में तराजू में अच्छे अखलाक से बढ़कर कोई वजनदार चीज नहीं। कितने ऐसे लोग हैं अपने नमाजों में रोजों में सारों में परफेक्ट हैं लेकिन अखलाक में नहीं, कैरेक्टर में नहीं, दूसरों से बात करने में, दूसरों से तामुल करने में, दूसरों से उठने बैठने में अखलाक बड़े बुरे। अखलाक आदमी सुधारे। और अखलाक के बारे में कहा अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस, कहा मा मिन शैइन अथकल फिल मीज़ान मिन हुस्निल खुल्क। अच्छे अखलाक से बढ़कर कोई चीज वजनदार नहीं है जो मीजान में कल काम आ सके। इसी तरह तीसरी चीज के बारे में कहा कज़्मुल ग़ैज़ व अदमुल ग़ज़ब। कहा कि आदमी गुस्से को कंट्रोल करे और गुस्सा ना हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीहत कीजिए, मुझे कोई नसीहत कीजिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तग़ज़ब। और एक मर्तबा कहा कि मुझे नसीहत कीजिए, वही दोहराया ला तग़ज़ब। और दूसरी मर्तबा तीसरी मर्तबा कहा तो कहा कि गुस्सा मत हो। एक से तीन बार कहा कि गुस्सा मत हो। सहाबी को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही नसीहत की, गुस्सा आपको भी आता है मुझे भी आता है, गुस्सा हर एक को आता है, लेकिन जब जाता है तो किसी की शराफत लेके जाता है, किसी की जान लेके जाता है, किसी का माल लेके जाता है। यही फर्क है। इसीलिए कहा कि आदमी गुस्से को कंट्रोल में रखे। मुत्तफ़क़ुन अलैह सही हदीस में ही कहा लैस शदीद, वो शख्स बड़ा पहलवान नहीं है जो किसी को इसमें लुढ़का दे, लेकिन पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त अपने आप को कंट्रोल में रखे। सही हदीस है दोस्तों अजीजों। ये बात कही गई कि आदमी अपने लिए किसी से बदला नहीं लेता, अपने आप को कंट्रोल में रखता है और हमेशा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करता है कि क्या क्या तकलीफें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई। जिवारे काबा में, काबे के साए में सजदारेज हैं और लोग लाते हैं ऊंटनी का गोबर डाल दिया, ऊंटनी की ओझड़ी डाल दी, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबर किया। तायफ के उस हालात में जहां 50 साल के लगभग उम्र है और काफी उम्र है और उस जिस्म से खून बह रहा है, आप तसव्वुर कर सकते हैं। मैं सुनता हूं, सुनाते हैं लोग, सर धनते हैं और मजा मिलता है कि क्या क्या बात हुई। लेकिन आप तसव्वुर करके देखें 50 साल की उम्र में पहाड़ चढ़े हैं, लोगों ने पत्थर मारे हैं, जिस्म से खून जा रहा है, सारा जिस्म लहूलहान है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ दुआ के लिए उठ रहे हैं अल्लाहुम्मा हदी कौमी फइन्नहुम ला यअलमून। ऐ अल्लाह इस कौम को हिदायत दे, ये नहीं जानती। तो मालूम यह हुआ कि आदमी गुस्से पर कंट्रोल करता है, अपनी जात के लिए किसी से इंतकाम नहीं लेता है, तो कहा कि ये उसके मीजान में तराजू में आमाल के वजन बढ़ाने का बड़ा जरिया है। इसी तरह एक चीज और जिक्र उन्होंने किया इत्बाउल जनाइज, आदमी जनाजों के साथ साथ चले।
हमारे लोग इस सिलसिले में थोड़ा बहुत ये इख्तियार करते हैं, थोड़ा बहुत गफलत बरतते हैं, जो लोग जाते हैं जाते हैं, लेकिन होना यह चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जो शख्स जनादे में साथ रहे, पहले मरहले में अगर साथ है, फलहु किरात, एक किरात उसे सवाब मिलेगा, अगर तदफीन तक साथ रहता है तो दो किरात सवाब मिलेंगे। दो किरात कितने हैं? तो कहा कि पहाड़ के बराबर, इतना बड़ा सवाब उसे मिलेगा। अगर इतना बड़ा सवाब आपके तराजू में डाला जाए तो क्या आपके तराजू का वजन नहीं बढ़ेगा? मामूली सी बात है, आप जनाजे में शरीक हुए, आप जनाजे में शरीक हुए, और कुछ लोग होते हैं जो जनाजे में भी जाते हैं तो वही हंसी मजाक, मोबाइल, गुफ्तगू, आदमी जनाजे के आदाब का लिहाज करे। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उबै इब्ने काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस से कहा कि जो शख्स जनाजे के सारे मरासिम में शरीक रहेगा, दो किरात अल्लाह तबारक व तआला उसे सवाब देंगे। किरात कितना है? तो कहा कि एक पहाड़ के बराबर। अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब यह हदीस सुनी उबै इब्ने काब रजी अल्लाह तआला अन्हु की, अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बहुत आबिद जाहिद शख्स थे और बस नमाज पढ़ के कभी आ जाते, जैसे लोगों ने लिखा। जब यह हदीस उनको मालूम हुई तो कहा कि बहुत सारे करारी से हम महरूम हो गए, बहुत ज्यादा सवाब से हम महरूम हो गए। यानी वो अपनी जात के ताल्लुक से, उनका यह तवाज़ो था, इनकी सारी थी, वो तो बेमिसाल थे अपनी इबादत में, रियादत में। मालूम यह होता है कि वो लोग थे जो जनाजे के साथ जाने को जरूरी समझते थे। आप और हम एहतियात करें, आइंदा से ऐसी गफलत न बरतें कि अगर हमारे पास वक्त है, गुंजाइश है, तो किसी जनाजे से हम पीछे रह जाएं। और इसी तरह कियामुल लैल रात की नमाज, रात की तन्हाई में, अकेले में, जब आदमी अल्लाह ताला के साथ मुनाजात करता है, अल्लाह ताला के साथ सरगोशी करता है, बड़ा मजा आता है जब अल्लाह ताला के साथ आप बातें करते हैं। अल्लाह के रसूल साहब फरमाया कि बहुत खुशकिस्मत है वो औरत जो अपने शोहर को जगाती है और दोनों मिलकर नमाज पढ़ते हैं, दोनों मिलकर कयामुल लैल करते हैं। उसके लिए हसन रिवायतें भी बताई गई। शेख अल्बानी रहमहुल्लाह ने बाज हदीसों को हसन कहा कि वलो खम्स आयात अशर आयात, कहा कि अगर 10 आयतों वाली सूरत ही क्यों ना, एक रकात में 10 आयतें ही क्यों ना हो, अगर आप पढ़ें, कियामुल लैल करें, अल्लाह ताला के साथ मुनाजात करें, तो यह चीज आपके लिए बहुत भारी होती है। मीजान में आप सुनेंगे तो ताज्जुब करेंगे। तारुस इब्न कैसान मशहूर जाहिद आबिद हैं, तारुस इब्न कैसान, उन्होंने सहर के वक्त किसी आदमी के ताल्लुक से यह जाना कि वो सो रहे हैं, सहर के वक्त फजर से पहले का वक्त होता है, तो उनको बड़ा ताज्जुब हुआ कि सहर के वक्त भी कोई मुसलमान सो सकता है। आप गौर करेंगे, सहर के वक्त का मतलब अगर 5:20 पर अगर नमाज हो रही है तो 4 बजे का वक्त है। कहा कि बड़ा ताज्जुब किया कि सहर के वक्त 4 बजे सुबह कौन सो सकता है। अगर तारुस इब्न कैसान आज की हालत देख लें, हमारी हालत देखें, तो क्या बोलेंगे? अरे सहर के वक्त छोड़ो, ये कौम तो फजर के वक्त सोती है, ये ऐसी कौम है जो फजर के वक्त सोती है, और जो कौमें फजर के वक्त सोती हैं अल्लाह ताला उनके लिए कोई जमानत नहीं देता, उन पर नजात की, इज्जत की, फलाह की, बहबूदी की कोई जमानत नहीं, जो कौमें फजर के वक्त सोती हैं। दोस्तों अजीजों, कियामुल लैल की पाबंदी अल्लाह ताला ने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूसियत के साथ कहा कुमिल लैल, ऐ अल्लाह के नबी, ऐ नबी कुमिल लैल, रात को थोड़ा देर कियाम कर लीजिए, कोशिश कीजिए, और आप इस बात की भरपूर कोशिश करें, क्या मजा होगा। अल्लाह ताला के सामने हम खड़ेंगे, मुनाजात करेंगे, अल्लाह ताला से मांगेंगे, सरगोशी करेंगे, पुरसुकून माहौल होगा। इसीलिए कहा गया, बस हसन रिवायतों में कहा गया कि एक आदमी लोगों के सामने जो नमाज पढ़ता है, नफिल नमाज, तन्हाई में जो पढ़ता है, 25 दर्जे ज्यादा अफजल है। अगर नफिल नमाज अगर आप यहां पढ़ेंगे, सुन्नत नमाज यहां पढ़ेंगे, तो जो सवाब यहां मिलेगा, अलग तन्हाई में अगर आप पढ़ेंगे तो 25 दुगने ज्यादा सवाब वहां मिलेगा। और इसमें अमल दखल होता है इखलास का, अल्लाह ताला के लिए करने का। अल्लाह ताला इसका और इसका सवाब हम तमाम को अता फरमाए। और इसी तरह कहा हिफ्ज़ु किताबिल्लाह वल इक्थारु मिन तिलावतिही, आदमी अल्लाह ताला की किताब कुरान मजीद का हाफिज हो जाए, या कम अज कम कुरान मजीद का मुतअद्दिद हिस्सा याद करे,
قرآن مجید کی صورتیں یاد کرے پارے یاد کرے اور قرآن مجید کی صورتوں کو یاد کرتا ہے تو کئی ترازوں میں اس کا وزن بڑھ جائے گا. کیسے بڑھ جائے گا؟ ہم نے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ حدیث سنی کہ وہ چڑھے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ان پر ہنس رہے ہیں, دیکھو عبداللہ بن مسعود کیسے حرکت کر رہے ہیں درخت پر. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیوں ہنس رہے ہو, مما تضحکون؟ تو صحابہ نے کہا کہ من, ہم اس لیے ہنس رہے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی پنڈلیاں کتنی چھوٹی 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 پنڈلیاں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا واللہ انہا لأثقل, کہا کہ قسم خدا کی یہ ترازو میں جب حشر میں تولی جائیں گی تو احد پہاڑ کے وزن سے زیادہ ہوں گی. وہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیر کی پنڈلی ہے. اب سارے عبداللہ بن مسعود کو تولے جائیں گے تو کتنا بڑا وزن ہوگا, ان کی پنڈلی کا وزن پہاڑ کے برابر. عزیزو بچوں, پردہ نشین خواتین, ماں اور بہنوں, جو کسی بچے کی ماں ہیں, سوچیں کہ یہ اتنا وزن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیوں ہیں, کیا خاص بات ان میں ہے؟ اللہ کے نبی صاحب فرمایا اگر کوئی شخص قرآن کو ویسے پڑھنا چاہے ویسے سننا چاہے جیسے قرآن نازل ہوا ہرا بھرا, وہ ایسے سنے ابن ام عبد یعنی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے قرآن پڑھنے کے انداز کو دیکھیں, وہ ایسے پڑھتے ہیں جیسے قرآن اتر رہا ہے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جن کے سینے میں قرآن تھا, قرآن کے حافظ تھے اور وہ ویسے جگہ میں تھے جہاں سے صحابہ کا گزر ہوتا تھا, ان سے قرآن مجید کی آیتیں سن کر یاد کرتے تھے, ان کا وزن اتنا بڑا بتایا گیا کہ ان کی پنڈلیاں احد کے پہاڑ کے برابر ہیں. اگر آپ قرآن میں سے کچھ حصہ یاد کرنے ہیں, آپ کے بچے قرآن کے حافظ بن جائیں, اگر ہمارے بچے قرآن کے حافظ بن جائیں تو کل ترازو میں ان کا وزن کیا ہوگا آپ تصور کر سکتے ہیں؟ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو وہ مرتبہ دے گا تو ان کے ماں باپ کو کیا مرتبہ دے گا؟ اسی طرح کہا احد, کہا کہ یہ وزن جو لوگوں کا نام اعمال میں بڑھایا جائے گا, اور کہا کہ الاعمال الصدقہ, الصدقہ آدمی جو کچھ صدقہ کرتا ہے, صدقہ کرتا ہے, ذکر کرتا ہے, صدقہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جو کچھ آدمی صدقہ کرے گا اللہ تعالیٰ اسے بڑھائے گا, جیسے حدیثوں میں کہا گیا آپ جو کچھ بھی صدقہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے ویسے بڑھائیں گے جیسے آدمی بکرے کے یا بکرے کے بچے کو پال کر کے بڑا کرتا ہے, اور جب نام اعمال میں تولا جائے گا تو بہت بھاری وزن ہوگا, اور بہت بھاری وزن ہوگا. اسی لیے حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ قیامت کے دن بہت ساری حسرتیں ہوں گی لیکن اس میں سب سے زیادہ حسرت اس آدمی کی ہوگی جو اپنا مال دوسروں کے ترازو کے پلڑے میں دیکھے گا. کہا کہ وہ کیسے؟ ارے اپنا مال کما کر جو خرچ کیا وہ تو اللہ کے پاس چلا گیا, اللہ کے پاس ریزرو ہو گیا, جو چھوڑا وہ وارثوں نے لے لیا, وہ خرچ کر کے آئے گا اللہ تعالیٰ اس کے نام اعمال میں اڑالیں گے, اس کے ترازوں میں ڈالیں گے, بڑی حسرت کے ساتھ دیکھے گا ارے یہ تو میرا مال ہے, یہ تو میرا مال ہے جو میں نے بغیر خرچ کیے چھوڑا ہے. صدقہ, آپ صدقہ کریں, اور صدقہ جو آپ کر سکتے ہیں, یہ ضروری نہیں کہ آدمی اپنے طاقت سے باہر ہو. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا آدمی جو کچھ صدقہ کرتا ہے اس میں سب سے زیادہ کیا ہے, تو کہا کہ آدمی صدقہ, آدمی اپنے مسکین پر, اپنے غریب پر, فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں اگر کوئی شخص اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرتا ہے, مال خرچ کرتا ہے, تو یہ سب سے بڑی نیکی, مسکین پر خرچ کرنے سے زیادہ اپنے بیوی بچوں پر نیکی. آدمی ایسا کبھی نہ سوچے, بہت سارے ہیں مسکینوں کو دیتے ہیں, غریبوں کو دیتے ہیں, گھر میں اتنا پیسہ خرچ نہیں کرتے, کہا کہ اپنی بیوی بچوں پر خرچ کرتا ہے تو یہ بڑی نیکی ہے. اور اسی طرح ایک بات, بہت ساری باتیں ہمارے پاس رہ گئی ہیں لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر, جس کی باتیں کہا کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان حبیبتان الی الرحمن, دو باتیں ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بڑی پیاری ہیں, بار بار میں سنتا ہوں, آپ سناتے ہیں, لیکن پڑھتے کتنے ہیں, پڑھتے کتنے ہیں؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, لا الہ الا اللہ. میں آپ کو ایک فتویٰ بتا دوں, لا الہ الا اللہ کی جو عظمت اور اہمیت ہے, شیخ عبداللہ بن باز سے ایک فتویٰ پوچھا گیا کہ جو پیشنٹ, جو مریض جو سانس
जो तनफुस जो लेते हैं, आरजी आला जो होता है, वेंटिलेटर जो होता है, और जो सकरात में होते हैं या ब्राइन डेथ होते हैं, जिनकी जीने का उतना इम्कान नहीं होता, तो उनसे पूछा गया कि क्या हम वेंटिलेटर उनसे निकाल ले सकते हैं? अगर उसे रखेंगे तो काफी खर्च आएगा, फैमिली खर्च बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। तो शेख ने ही पूछा कि क्या ऐसे मरीज बचते हैं? तो लोगों ने कहा, फुकहा ने, डॉक्टरों ने कहा कि बहुत कम है, रेयर है, नहीं बहुत कम बच सकते हैं। शेख ने कहा कि हरगिज नहीं, अगर बचने का इम्कान है, भले एक पेशेंट भी बच जाए, हो सकता है कि वो होश में आ जाए और ला इलाहा इल्लल्लाह कहकर उसकी मौत हो जाए। कहा कि हम निकालने की इजाजत नहीं देंगे, इसलिए कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह कह ले और वो ला इलाहा इल्लल्लाह मर के बिस्तर पर उसकी नजात का बायस बन जाए और कल मिजान में उसके उसका अजर बढ़ाने का जरिया बन जाए। दोस्तों अजीजों, कुछ बातें हमारे साथ हैं। एक दूसरी शिख जो हमारे साथ रह गई थी, वो क्या आमाल हैं जो हमारे वजन को घटा देते हैं? कभी इंशाअल्लाह किसी मजलिस में हम सुनेंगे। अल्लाह ताला जो जो बातें हम सुने हैं उस पर मुझे और आपको अमल करने की तौफीक दे। अल्लाह ताला जितने हाजिर हैं तमाम को, ये परेशानियों को, मुसीबतों को, बीमारियों को अल्लाह ताला दूर कर दे। अल्लाह ताला अपने रहम व करम तमाम बंदों पर फरमाए। ऐ इलाहुल आलमीन, हाजरीन में जो जो परेशान हैं, ऐ अल्लाह उनकी परेशानियों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह जितने हाजिर हैं तमाम की रोजी रोटी में बरकत अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे मरहूमीन को जन्नत नसीब फरमा, उनकी खबरों को नूर से भर दे, उन्हीं जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा दे, आला इल्लियीन में उन्हीं पहुंचा दे। ऐ अल्लाह जो जो बीमार हैं, या अल्लाह उन्हीं शफाए आजिला, शफाए कुल्ली अता फरमा। ऐ अल्लाह हम में से जो परेशान हैं, बेरोजगार हैं, उन्हें रोजगारी इनायत फरमा। या अल्लाह हमारी रोजी रोटी में बरकत इनायत फरमा। आमीन। सदकल्लाहु अलअली अज़ीम व नफ़अनि वइय्याकुम बिलआयाति वज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवाद ملك كريم بالروف الرحيم।